राधे राधे सबको। ये देखो मेरे स्ट्रीट डॉग का खाना रेडी हो रहा है। मैं इनको दूध में ही डाल के देती हूँ और सर्दियों में कोशिश करती हूँ कि अंडा डाल दी हूँ, ये खुश होके खा लेते हैं। अब बस सब रेडी हैं, सब आ गए हैं खाने को। और ये मेरा कालिया ज़्यादा ही खुश हो रहा है। प्लीज़ हेल्प किया करें स्ट्रीट डॉग की, ज़्यादा ना दे सके। किसी ने कमेंट किया था मुझे कि आप बाउल में डाल के दे, पर ये खाते नहीं हैं बाउल में, सारे तोड़ देते हैं बाउल ये। फिर मैं ऐसे ही दे देती हूँ उनको।